दोस्तों बात करते हैं टॉक्सेस न्यू सिरप के बारे में। ये एक एंटीहिस्टामाइन दवाइयों की श्रेणी में आती है। दोस्तों इसके कंपोजिशन की बात की जाए तो इसके अंदर ट्राइप्रोलिडाइन 1.25 mg में, कोडिन सल्फेट 10 mg में आता है। दोस्तों इस सिरप का यूज मुख्य रूप से खांसी में और सर्दी जुकाम के लक्षणों में यूज ली जाती है। दोस्तों ये सिरप एस शेड्यूल के अंदर आती है, तो इसका यूज आप डॉक्टर की सलाह पे ही करें। तो दोस्तों ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।